क्विकिंग नॉइस आ रही है जो कि बहुत ही ज़्यादा एनोइंग एंड इरिटेटिंग साउंड है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। मैं हूं आपका दोस्त फाजिल एंड यू वाचिंग FZ व्लॉग। सो आज के ब्लॉग में हम हमारी बाइक का एक छोटा सा प्रॉब्लम रिसॉल्व करने वाले। सॉरी फॉर द बैकग्राउंड डिस्टर्बेंस। एंड ये रही हमारी बाइक एंड जो हमारी बाइक का रेयर सस्पेंशन है जो FZ में मोनोशॉक आता है। सो इस वाले में से क्विकिंग नॉइस आ रही है जो कि बहुत ही ज़्यादा एनोइंग एंड इरिटेटिंग साउंड है। सो ये नॉइस बहुत ही रेयर है, मीन्स लाइक बहुत ही कॉमन सी नॉइज़ है एंड इसको आप घर पर ही रिसॉल्व कर सकते हो। एंड मोस्ट ऑफ द बाइकर्स आर गेटिंग ट्रबल्ड ड्यू टू दिस साउंड। सो आज के ब्लॉग में मैं आपको बताऊंगा कि ऐसे अनोइंग नॉइस को कैसे घर पर इजीली रिसॉल्व कर सकते हो आप बाय योरसेल्फ। सो स्टे ट्यून्ड टिल द एंड एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आपको ऐसे इंटरेस्टिंग एंड मॉडिफाइंग वीडियोस मिलते रहें। तो इन ऑर्डर टू रिसॉल्व दिस क्विकिंग नॉइस हमें पीछे का पोर्शन जितना भी है ये सारा ओपन करना पड़ेगा। मीन्स लाइक रेयर अगर हमारा जो रेयर टायर है उसको टोटली ओपन करना पड़ेगा एंड जो हमारा मोनोशॉक है इसका एक्सेल नट और ये स्विंग आर्म को भी ओपन करना पड़ेगा। एंड जो हमारा मेन सस्पेंशन बुश बेयरिंग रहता है उसको ग्रीसिंग करना पड़ेगा। सो विदाउट एनी फर्दर ड्यू लेट्स गेट स्टार्टेड। सो फाइनली मैंने यहाँ पर पीछे का रेयर हगर एंड जो हमारा रेल एलॉय है उसको सेपरेट ही अलग कर लिया है। एंड अभी हम यहाँ पर जो हमारा स्विंग आर्म और मोनोशॉक का मेन बोल्ट है उसको बाहर निकालेंगे। जैसे कि आप देख सकते हो इसके ऊपर कितना ज़्यादा रस्ट लग चुका है। सो इसको पहले बाहर निकालेंगे हम। सो जैसे कि आप देख सकते हो जो हमारा बोल्ट है वो पूरी तरीके से ड्राई हो चुका है एंड इसको बहुत ही ज़्यादा रस्ट लग चुका है। सो इसकी वजह से एंड यही एक रीज़न है जो हमारे जो मेटल पार्ट्स होते हैं स्विंग आर्म के एंड मोनोशॉक के वो आपस में रब होकर ये जो एनोइंग साउंड है वो क्रिएट करते हैं। सो इसको प्रॉपरली रिसॉल्व करने के लिए एंड जो हमारा ये एनोइंग साउंड का प्रॉब्लम है वो फ्यूचर में नहीं आने के लिए मैं टोटली हमारा स्विंग आर्म बाहर निकालने वाला हूँ एंड इसको प्रॉपरली क्लीन करेंगे हम पहले। उसके बाद इसको प्रॉपरली लुब्रिकेट करेंगे ताकि ये जो हमारी साउंड वाली प्रॉब्लम है वो परफेक्टली सॉल्व हो जाए। सो जैसे कि देख सकते हैं ये हमारा स्विंग आर्म है एंड इसके ऊपर जो इसके हिंचेस है इसके ऊपर कितना ज़्यादा रस्ट लग चुका है एंड ये बहुत ही ज़्यादा डर्टी हो चुका है। सो इसको प्रॉपरली क्लीन करेंगे हम पहले। सो फाइनली हमने रेयर स्प्रॉकेट जो है हमारा उसको एंड हमारा स्विंग आर्म है उसको प्रॉपरली क्लीन कर लिया है एंड मोनोशॉक के एडजस्ट को भी अच्छे से क्लीन कर लेंगे। सो फाइनली दिस इज़ आवर सस्पेंशन बुश, इसको भी हमने अच्छे से क्लीन कर लिया है एंड ये हमारे स्विंग आर्म के कैप्स जो हमारे बुश बेयरिंग के ऊपर फिट होने वाले हैं। मैंने री इंस्टॉलिंग का क्लिप स्किप कर दिया है ताकि हमारा जो वीडियो है वो ज़्यादा लेंथी हो ना पाए। And boom, the sound got literally vanished and you can resolve it like this by doing this simple hack at your home. So finally हमारी ये problem solve हो चुकी है and this is how you can solve your problem by yourself at your home. So thank you for tuning into FZ's vlog. मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग एंड मॉडिफाइंग व्लॉग के साथ। सो स्टे ट्यून्ड।